माई फ्राई हो गरम और क्रिस्पी, कढ़ाई के तेल में जंप करता हो। मुझे ज्यादा ना खाओ, हेल्थ भी खराब कर सकता हूँ। हर बाइट में क्रंच और मजा, किचन का फन में हूँ। और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। ये वीडियो अपने उस दोस्त को भेजो जो बहुत लाइक करता है मुझे।